सबसे पहले आप लोग ये साउंड इफेक्ट फिर ये सुनो। लेकिन अगर आप लोग भी चाहते हैं कि इस प्रकार का साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें, तो आज मैं बताने वाला हूँ कि इस प्रकार का साउंड इफेक्ट आप लोग कहाँ से डाउनलोड करें। आप लोग देखा होगा कि फनी वीडियो में भर भर के साउंड इफेक्ट भरा रहता है, इसीलिए वो बहुत अच्छा और इंटरेस्टिंग लगता है फनी वीडियो। लेकिन आपको पता है कि उस प्रकार का फनी वीडियो आप लोग बना सकते हो और उसमें साउंड इफेक्ट भी लगा सकते हैं। कैसे लगाना मैं आज पूरा डिटेल्स बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक देखना, अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। साउंड इफेक्ट वीडियो के लिए इतना ही इम्पोर्टेंट जितना ही इम्पोर्टेंट सब्जी में नमक है। देखो ये सुनो, अच्छा नहीं लगा, फिर से ये सुनो, अच्छा लगा। अब ये देखो, अच्छा लगा नहीं ना। अब ये देखो, अच्छा लगा ना। तो इस प्रकार का साउंड पे आप भी लगा सकते हैं, एकदम फ्री और नो कॉपीराइट फ्री। आज मैं बताऊंगा कि आप लोग कैसे फ्री नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। तो बिना देख के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत तेज हो रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को गूगल को ओपन करना है और सर्च करना है माई इंस्टेंस और फर्स्ट वाले वेबसाइट को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप लोग के पास बहुत सारा साउंड इफेक्ट आ जाएगा। जैसे अब बहुत सारा है। और सुनो, बहुत सारा साउंड। अगर आप लोग चाहते हैं कि सर्च कैसे करें, तो आप लोग को और नीचे जाना है। यहाँ पर सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पर ट्रेंडिंग सर्च करना है। ट्रेंडिंग जो अभी ट्रेंड में चल रहा है वो सब आ जाएगा। या आप लोग को फनी सर्च करना है, वो भी आ जाएगा। What the dog doing? बहुत सारा है। आप लोग को डाउनलोड कैसे करना है, जैसे मुझे ये पसंद आ गया। आप लोग को फार्म में क्लिक करना है, नीचे जाना है, यहाँ पर लिखा है डाउनलोड MP3, उसमें आप लोगों को क्लिक कर देना है और फिर से डाउनलोड करने में क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर खोले में जाना है। अब आपका डाउनलोड हो जाएगा फनी साउंड। और भी नीचे आ जाएगा। आप लोग को और अच्छा लगे तो और डाउनलोड कर देना। यहाँ पर क्लिक करता हूँ, डाउनलोड MP3 में क्लिक करता हूँ। देखो मेरा डाउनलोड हो चुका है। बहन के लोड़े नहीं सारुण के यहाँ इस प्रकार आप लोग भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड MP3 में आप लोग को सिर्फ क्लिक करना है, डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। A few moments later. चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना।